वीरू जी, आपके लिए बहुत ही दिलकश शायरी रिंगटोन लेकर आई हूँ। पसंद आए तो इसे ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर मुझे सपोर्ट करें। तो आइए सुनते हैं कि हम फूलों जैसे नहीं लेकिन महकना जरूर जानते हैं। कि वीरू जी, हम फूलों जैसे नहीं लेकिन महकना जरूर जानते हैं। गम रखना नहीं भुलाना जानते हैं। कि वीरू जी, गम रखना नहीं भुलाना जानते हैं। हम आपसे मिल तो नहीं पाते कि वीरू जी, हम आपसे मिल तो नहीं पाते लेकिन मिले बिना रिश्ते निभाना जरूर जानते हैं। लेकिन मिले बिना रिश्ते निभाना जरूर जानते हैं।